पहला चीरा लग गया। सामने से तो देखो इतनी काट दी है, अब अंदर से भी कटिंग हो गई है। अब ये दिक्कत क्या आ रही है इसमें? दिक्कत इसकी आ रही है फेंडर लाइन के अंदर की फेंडर, तो फेंडर लाइनिंग के अंदर से भी भाई काटना पड़ेगा। तो भाई अभी सुबह सुबह के बज रहे हैं 11 और मैं अपनी गाड़ी लेके आया हूँ यहाँ पे। और भाई ये रहा अपना टायर। दिक्कत ये आ रही है कि टायर तो फिट हो रहा है लेकिन टायर कट नहीं रहा, तो उसके लिए कटिंग करनी पड़ती है। चेसी के साइड से भी कटिंग होगी, आगे से फेंडर से भी कटिंग होगी, फेंडर के आर्क जो नीचे है वहाँ से भी कटिंग होगी। तो ये छोटा छोटा जो काम है ना, ये तो अपना चल ही रहा है। और अभी तो पहले व्हील खुलेगा, फिर उसके बाद टायर निकलेगा, फिर ये फिट होगा, फिर उसके बाद देखते हैं कहाँ से कटिंग होगी। तो भाई इतना बड़ा सेटअप डालने के लिए ना आपको दिमाग बहुत ज़्यादा यूज़ करना पड़ता है और बहुत ध्यान से यूज़ करना पड़ता है। तो ये बहुत पंगा है। तो पहले इसको डालते हैं, देखते हैं कहाँ से कटेगा, कैसे कटेगा। भाई अभी तो एक बात मैं बताना चाहूँगा, ये जो व्हील है ना मेरा, ये तो अभी शुगर करो कि ये फोर्ज है। अगर ये कास्ट होता ना तो इसका वेट आ रहा था 50 किलो, लेकिन अभी ये फोर्ज है तो इसका वेट आ रहा है ऑलमोस्ट 19 से 20 किलो। अभी तक मैंने वेट करा नहीं है, लेकिन हाँ काफ़ी लाइट है। अगर ये फोर्ज होता तो गाड़ी ना सच्ची बता रहा हूँ रेडा बन जाती। और दूसरी बात, यहाँ पे ऑफसेट और पूरा PCD लिखी है, ऑफसेट लिखा है। और इसकी जो ये देखो यहाँ पे लिखा है ना फोर्ज, 900 किलो तक ये वेट झेल सकता है। ये दिस इज़ फोर्ज। अभी ये फोर्ज है तभी ये हल्का है, तभी गाड़ी की चाल अच्छी बनेगी। नहीं तो अगर ये कास्ट का होता तो बहुत गाड़ी रेड़ा बन जाती। चाहे जितने मर्जी मैप डाल लेता, बड़ा टर्बो भी डाल लेता, तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। भाई ये देख लो पहला चीरा अपने फेंडर पे लग चुका है, वो भी टायर के लिए। मतलब ये गाड़ी खरीदी मैंने टायर के लिए थी और अब पहला चीरा लग गया। भैया के हाथ में आ गया फेंडर। हो गया जी काम। लो ये आ गया टुकड़ा, स्टार्ट कर लो भैया। ये भी काटनी पड़ेगी ना भैया। तो अभी ये चद्दर हो रहा है, ये भी कटेगी भाई साहब। ये भी भैया चद्दर कटेगी। नहीं अभी नहीं लग रहा आगे यार। तो अभी ये मार्किंग यहाँ पे भी करिए, यहाँ से भी कटेगा। अभी तो बहुत है पूरा काट, स्टार्ट कर लेना क्या करें। मतलब इतना बड़ा व्हील सेटअप डालने के लिए देख लो क्या क्या काट। ओ भाई तो कटिंग देख लो। तो भाई यहाँ से ये क्या अंदर से ये चीजें गई, उधर से तो हाल ही उड़ा दिया हमने। सामने से तो देखो इतनी काट दी है, अब अंदर से भी कटिंग हो गई है। अब ये दिक्कत क्या आ रही है इसमें? दिक्कत इसकी आ रही है फेंडर लाइन के अंदर की फेंडर, तो फेंडर लाइनिंग के अंदर से भी भाई काटना पड़ेगा। दिक्कत ये भी आ रही है, ये भी कटेगा। ये ऐसे कटेगी ना पूरी, तभी वो शेप बनेगी, तभी अंदर कटाई ज़्यादा होगी। आगे की तो देखो इस टाइम पूरा टायर कटा हुआ है, तो आगे तो फिट हो गया, लेकिन जो पीछे की है ना, वो पीछे ज़्यादा दिक्कत आ रही है। बट भाई कमेंट करके बताना व्हील कैसा लग रहा है। भाई अभी तक कटिंग का सिलसिला स्टार्ट ही है। और ये देख लो गाड़ी के अंदर का हाल, मतलब अभी ये चीज़ थोड़ी सी और कटेगी, क्योंकि ये ना थोड़ी अड़ रही है डब्बी, इसको डब्बी कहते हैं। तो ये थोड़ी सी अभी अड़ रही है, ये थोड़ी सी और कटेगी, उसके बाद सब सेट है। आगे तो सेट हो ही गया, उधर का रह गया बस, अब ये सेट करनी है, फिर उधर का करते हैं। चलो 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 चलो
पूरी है बस बस थोड़ा सा रह गया, एक किनारा बस ये देखो, बस ये बाकी इस डन। ओके ये अभी एक टेस्टिंग हो चुकी है, एक छोटा सा राउंड मारा था, तो टायर तो खैर टच नहीं हो रहा। जो पहले वाली ब्लैक वाली ईशू थी उसमें तो टच हो रहा था भाई, काटते हुए निकालते हुए झटका मारते, तो इसमें तो अभी ऐसा कुछ नहीं हो रहा। बट हाँ ठीक है, बाकी यहाँ जो कटिंग है अब यहाँ पे लगने वाली है, यहाँ पे प्लेट वेल्ड होगी, फिर उसके ऊपर फेंडर लाइनिंग सेट होगी, तो आज बजने वाले हैं अच्छे से 5-6। फाइनली अब इधर से भी कटिंग हो गई है, लो जी ये देखो, अलग गाड़ी का हमने पेंट दिया नाश अच्छे से, यहाँ से भी कटिंग कर दी है, उधर से भी कटिंग हो गया, उधर का व्हील खुल के इधर आएगा, इधर लगा के देखेंगे, देखते कटता है कि कुछ और चाहिए तो वो भी ये देखो ना, सील दिया अच्छे से, सीली हुई है भाई गाड़ी। फिर इसके ऊपर अभी दोबारा पेंट जॉब होगा, व्हील आर्च लगेंगे, कन्वर्जन किट लगेगी, तो काफ़ी कुछ होने वाला है अभी तो भाई फाइनली अब इसमें लगने जा रहे हैं अपने अलॉय व्हील्स, और अपने अलॉय व्हील्स यहाँ पे आ चुके हैं, रेडी हो चुके हैं चारों टायर। तो ये देखो 1 2 3 4 चारों व्हील्स रेडी हो गए हैं। अब इसके अंदर करने हैं फिट, और करते हैं भाई अब फिट, मतलब इट्स ह्यूज यार, मैसिव। इंडिया का अभी तक सबसे बड़ा सेटअप है टायरों के लिए और व्हील के लिए भी। इससे बड़े व्हील और टायर अभी तक किसी ने नहीं डाले भाई, व्हील ब्रॉड में नहीं डाले होंगे और टायर इतने ब्रॉड में नहीं डाले होंगे, तो दोनों ब्रॉडनेस के अंदर सबसे बड़ा सेटअप है अभी तक इंडिया का। तो फटाफट अब इस इशू में डालते हैं और इसको एक बार लेके चलते हैं भाई। वहाँ तो अंकल जी ने काम कर दिया अपना, चलो जी चलो डालो फिर, ठीक है करो फिट। हाँ जी भाइयों, तो मोमेंट ऑफ ट्रुथ आ चुकी है और अपनी गाड़ी यहाँ पे रेडी हो चुकी है, सीधा मॉन्स्टर ट्रैक के। ये देखो, इससे बड़ा सेटअप नथिंग ब्रदर, बहुत बड़ा सेटअप है।